बिस्मिल्लाह रहमान रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज की नई वीडियो के साथ मैं तजल्ली फातिमा। जो चैप्टर आज करेंगे अकाउंटिंग द बेसिस फॉर बिजनेस डिसीजन, नाइन्थ एडिशन मिग्स एंड मिग्स से थर्ड चैप्टर मयूरिंग बिजनेस इनकम। 3A-1 सेज बे प्लम्बर परफॉर्म्स रिपेयर वर्क ऑन बोथ अ कैश एंड क्रेडिट बेसिस, क्रेडिट कस्टमर्स required to pay within 30 days from the date of billing. The ledger accounts used by the company include, among the September transaction were the following, niche transactions hame given hai. Instructions are, prepare a journal entry including explanation for each of those of the above transactions. So friends, ab hum instruction ke mutabik humse jo required hai wo journal entries required hain, aur last chapter mein humne iski kuch practice bhi kar li thi. Hum in transactions ko zara dobara dekhte hain. Sabse pehli transaction on September 1st, performed repair work for in Arden Hardware, a credit customer sent bill for 1322. Let's see about this solution. The entry of this transaction will be on September 1st. Account receivable will be debited and repair services revenue will be credited. As it increases the debtors, which are assets of the company, so we will debit account receivables. And it also increases the revenue for the company, which names repair service revenue, so we will be credited this revenue. On the second transaction, September 2nd, paid rent for September $750. So in this transaction, there is an expense, rent account, and the other alternative account will be cash account, which is paid in cash. So hamare paas idhar rent account or cash account hoga. Rent account, as rent is an expense, expense increase ho raha hai, to increase ho ke debit ho jayega. And as alternative account is cash account, which is paid in cash. So cash hamara ek asset hai, aur ye decrease ho raha hai, to decrease ho ke credit ho jayega. The entry will be rent debit and cash credit. साथ ही हम नरेशन भी लिख देंगे बीइंग रेंट पेड। नरेशन आपकी जर्नल एंट्री के लिए बहुत जरूरी है। वेदर इट इज रिक्वायर्ड और नॉट यू हैव टू राइट इट। ऑन सितंबर 3rd परचेज टूल विद एस्टिमेटेड लाइफ ऑफ 10 इयर्स फॉर 1275 ऑन कैश। 3rd सितंबर को द कंपनी परचेज्ड, कंपनी ने टूल्स परचेज किए हैं विच कॉस्ट देम 1275, और ये परचेज उन्होंने ऑन कैश किया। सो इन दिस वी विल डेबिट आवर टूल अकाउंट एज एन एसेट, टूल अकाउंट डेबिटेड एंड कैश अकाउंट विल बी क्रेडिटेड बीइंग टूल्स परचेज। ऑन सितंबर 10th परफॉर्म्ड रिपेयर्स फॉर हैरिस ड्रग्स एंड कलेक्टेड इन फुल चार्ज ऑफ $5,565। इन दिस ट्रांजेक्शन वी हैव परफॉर्म्ड रिपेयर्स for Harris and Drug Company. In return of that, we've taken full charge of rupees of $565. इस ट्रांजेक्शन में हमने रेवेन्यू अर्न किया है ऑन सितंबर 10। कैश अकाउंट विल बी डेबिटेड क्योंकि रेवेन्यू इन द फॉर्म ऑफ कैश है, और रिपेयर सर्विसेज रेवेन्यू अकाउंट इज क्रेडिटेड। इन अकाउंट के जो नेम्स हैं, ये हमें क्वेश्चन के स्टार्ट में ही सजेस्ट कर दिए गए थे कि वी हैव टू से दीज अकाउंट विद दीज नेम्स, तो हम उन्हीं को फॉलो करेंगे। In the next transaction on September 15, newspaper advertising to appear on 18 September was arranged at a cost of $275. Received bill from turbine requiring a payment within 30 days. अच्छा जी, यहाँ पर हमारे पास जो transaction है, that is advertising expense incur हो किया जा रहा है, और वो expense जो है वो cash में pay नहीं किया जा रहा, credit terms पे इस expense को incur किया जा रहा है। इस ट्रांजैक्शन में हम ये देखेंगे कि एक्सपेंस क्योंकि इंक्रीज हो रहा है, इंक्रीज होकर डेबिट हो जाएगा। एडवर्टाइजिंग एक्सपेंस अकाउंट डेबिटेड विद $275 एंड अकाउंट पेबल इज क्रेडिटेड विद $275। इन नेक्स्ट एंट्री रिसीव्ड पेमेंट इन फुल, इन नेक्स्ट एंट्री रिसीव पेमेंट इन फुल ऑफ द $1,322 अकाउंट रिसीवेबल from Arden Hardware for our services on September 1st. In this entry, we have received cash. हमने cash receive किया है services देने के, अपनी जो services थी उनको देने के एवज। तो in this entry, cash account will be debited as cash received from the customer and account receivable is credited. जो account receivable थे हमारे उसके एवज हमने cash अब receive कर लिया है of the said amount and and the narration is also given on the set date.
In the next entry, September 20, David Cohen, owner of Bay Plumber, withdraw 1,100 cash from the business for personal use. Personal use के लिए Bay Plumber ने कुछ transaction जो है वो की है और withdraw किया cash. इस तरह की transaction जो personal use के लिए की जाए हम सब जानते हैं और आपको पिछले videos में भी बताया जा चुका है, इसे drawings कहते हैं. So in this transaction, we had debited David Cohen drawings account, as drawings are debited, drawings are expense, so it is debited, and the cash account will be credited, so because cash is withdrawn from the business, and narration, date and amount is given. In the next entry, September 30, this is the last one. Paid salaries $3,425 to employees for services rendered during September. Salaries, so in this transaction, we have debited salaries account as an expense and credited cash account as an as asset is decreases. So in this transaction, our question is completed. जी यहाँ पे हमारा पहला क्वेश्चन कंप्लीट हो गया था. हम अपना नेक्स्ट क्वेश्चन स्टार्ट करते हैं, दैट इज प्रॉब्लम 3A-2. इन दिस प्रॉब्लम द जुलाई ट्रांजैक्शन ऑफ ऑटो हॉज एंड ऑटोमोबाइल रिपेयर शॉप इंक्लूडेड द फॉलोइंग. कि हमें ट्रांजैक्शंस गिवन है, पहले हम इसकी इंस्ट्रक्शन देख लेते हैं. लेट्स सी इंस्ट्रक्शन फर्स्ट. इंस्ट्रक्शन सेज राइट एन एनालिसिस ऑफ ईच ट्रांजैक्शन एंड एग्जाम्पल ऑफ द टाइप ऑफ एनालिसिस डिजायर्ड इज एज फॉलो फॉर ट्रांजैक्शन फर्स्ट अबव. इन्होंने ट्रांजैक्शन का एक एनालिसिस दिया, जैसे कि चैप्टर 3 में भी हमने देखा था, सॉरी चैप्टर 2 में भी हमने देखा था कि एनालिसिस किस तरह से करना है. मैं आपको यहाँ पे एनालिसिस नहीं करवाऊंगी क्योंकि आपको ये सैंपल गिवन है, आप उस पर कर सकते हैं. हाँ, वर्बली उस एनालिसिस को हम बोल देते हैं. नेक्स्ट इज प्रिपेयर अ जर्नल एंट्री इंक्लूडिंग एक्सप्लेनेशन फॉर ईच ऑफ द अबव ट्रांजैक्शन. तो ये जर्नल एंट्रीज हम पास करेंगे और उस एनालिसिस को देखते चले जाएंगे कि वो एनालिसिस कैसे हो रहा है. ऑन द फर्स्ट ट्रांजैक्शन ऑन जुलाई फर्स्ट पेड रेंट फॉर द मंथ ऑफ जुलाई 2400. तो पहले ही ट्रांजेक्शन में हम रेंट पे कर रहे हैं, विच इज एन एक्सपेंस, और एक्सपेंस एक एसेट की फॉर्म में पे होगा, विच इज कैश. सो एक्सपेंस इंक्रीजेज एंड कैश एंड एसेट इज डिक्रीजेज. सो द एंट्री विल बी, सो एक्सपेंस इंक्रीज होके रेंट अकाउंट डेबिट हो जाएगा और कैश एज एन एसेट डिक्रीज होके क्रेडिट हो जाएगा. द एंट्री विल बी रेंट डेबिट and cash credit with the said amount and said narration and said date. In the next transaction, on July 3rd, at a request of National Insurance, made repairs on a car of Stanley West, sent bill for 610 for services rendered in to National Insurance Incorporation. जी यहाँ पर ये कहा जा रहा है कि 3 जुलाई को नेशनल इंश्योरेंस इनकॉर्पोरेशन के साथ मिलके आपने कुछ रिपेयर्स की हैं उनकी गाड़ी की, ठीक है. तो ये रिपेयर्स करके आपने रेवेन्यू अर्न किया क्योंकि दिस इज योर बिजनेस, ऑटो हॉन्स का ऑटोमोबाइल रिपेयर शॉप है. तो हमारा रेवेन्यू अर्न हुआ है और द रेवेन्यू इज इन क्रेडिट फॉर्म, कैश पे नहीं किया कस्टमर ने. सो हमारे पास यहाँ पे अकाउंट रिसीवेबल एक एसेट इंक्रीज हो जाएगा. साथ ही साथ यहाँ पे हिंट दे दी गई है, क्रेडिट रिपेयर सर्विसेज रेवेन्यू, यानी रेवेन्यू का नेम सजेस्ट कर दिया इस क्वेश्चन में कि रेवेन्यू विल बी कॉल्ड रिपेयर सर्विस रेवेन्यू. सो इन दिस ट्रांजेक्शन द एंट्री विल बी अकाउंट रिसीवेबल डेबिट, एज अकाउंट रिसीवेबल एक एसेट है, क्रेडिट होने की वजह से वो इंक्रीज हो रहा है, इंक्रीज होकर डेबिट, और रेवेन्यू रिपेयर सर्विस रेवेन्यू इज क्रेडिटेड क्योंकि रेवेन्यू हो रहा है, रेवेन्यू इंक्रीज हो रहा है, और रेवेन्यू अकाउंट जब इंक्रीज होता है तो इट इज क्रेडिटेड. इन द नेक्स्ट ट्रांजेक्शन ऑन जुलाई 9th मेड रिपेयर टू कार एच एफ स्मिथ एंड कलेक्टेड इन फुल चार्ज ऑफ $430. जी यहाँ पे ये कहा जा रहा है कि दोबारा से हमने एक कस्टमर एच एफ स्मिथ को सर्विसेज अपनी रेंडर की हैं और इन सर्विसेज के बदले हमने फुल अमाउंट जो है वो कलेक्ट कर रही है, दैट इज $430. बिल्कुल सिमिलरली लास्ट ट्रांजेक्शन की तरह है, लेकिन यहाँ पे हमारी जो रेवेन्यू है वो कैश फॉर्म में हमें रिसीव हो रहा है. सो कैश अकाउंट डेबिटेड एंड रिपेयर सर्विस रेवेन्यू अकाउंट क्रेडिटेड विद ऑन सेट डेट एंड सेट अमाउंट एंड ट्रांजेक्शन narration is also given. In the next transaction, on July 14, placed an advertisement in Daily Star to be published in the issue on July
16 at a cost of $150 payment to be made within 30 days. यहाँ पे हमने एक advertisement को publish कराने के लिए pay किया है, but pay हमने नहीं किया, it is on credit terms. So the transaction will be as expenses increases and expense name is an advertisement account, so it is debited. Expense increase होके debit हो रहा है और account payable decrease होके increase होके cut कर. So, advertisement account debited as expense increases. Expense name is advertisement account, so it will be debited. And an liability named account payable is credited as a liability is also increases, so it will be credited with the said amount on said date. On the next transaction, ये पूरा आ नहीं रहा मेरे ख्याल से नहीं ना. On 25 July, received a cash from $610 from National Insurance Corporation representing collection of the receivable of July 3rd. 3 July को जो हमने services rendered की थी credit पे, उस उनकी तरफ से अब हमें check receive हो रहा है for $610 का. So check receive होने का मतलब है we have deposited cash. So cash account will be debited as cash is an asset और asset increase होके debit हो जाएगा. And क्योंकि हमारे पास दूसरा एसेट हमारा डेटर्स थे, अकाउंट रिसीवेबल थे, वो यहाँ पे डिक्रीज हो रहे हैं, तो डिक्रीज होके क्रेडिट हो जाएंगे. सो द एंट्री विल बी कैश अकाउंट विल बी डेबिटेड एंड अकाउंट रिसीवेबल विल बी क्रेडिटेड विद द सेड अमाउंट 610 ऑन द सेड डेट एंड विद सेड नरेशन. On the next day, transaction on July 31st, the owner hence called her withdraw 3,600 cash for personal use as it is elaborated before. The transaction which is made or withdrawn, the cash withdrawn for the personal use is called drawing. So here we will name this hence called her drawings account debited with $3,600 and cash account will be credited with a set narration. In the last transaction on July 31st, obtained a loan from bank, received 15,000 cash and signed a note payable for that amount. 31 July ko owner ne bank se loan receive kiya hai $15,000 ka cash mein aur uske badle mein note payable jo hai wo write up karke bank ko diya hai. So in this transaction hamare paas do accounts aa rahe hain. One is cash account, cash receive ho raha hai, cash is an asset, asset increase ho ke debited and note payable is a liability or liability bhi increase ho rahi hai. As liability increases it will be credited. So cash account will be debited and note payable is credited with said amount and transaction. So yahan pe hamara question, second question bhi complete hota hai. और ये जनरल एंट्रीज हमने यहाँ पे अपनी तमाम ट्रांजैक्शंस की कंप्लीट कर ली हैं. जी अब हम क्वेश्चन नंबर 3A-3 पर चलेंगे. इन जून 1994 क्रिस स्कॉट ऑर्गेनाइज्ड अ क्रॉप डस्टिंग बिजनेस द कंपनी अ सोल प्रोप्राइटरशिप. इन जून 1994 क्रिस स्कॉट ऑर्गेनाइज्ड अ क्रॉप डस्टिंग बिजनेस द कंपनी अ सोल प्रोप्राइटरशिप कॉल्ड स्कॉट ग्रुप. क्रॉप डस्टिंग बिगन ऑपरेशन इमीजिएटली. ट्रांजेक्शन ड्यूरिंग द मंथ ऑफ जून वर एज फॉलो. यहाँ ट्रांजेक्शन गिवन है, इसके बाद हमारे पास ये कुछ अकाउंट से टाइटल्स इन्होंने गिवन किए हुए हैं कि ये अकाउंट टाइटल्स आपके सजेस्टेड हैं. नेक्स्ट इंस्ट्रक्शन बेस्ड ऑन द फॉरगोइंग ट्रांजेक्शन. इंस्ट्रक्शन हमें क्या है, आप प्रिपेयर जर्नल एंट्रीज. सबसे पहले हमें जर्नल एंट्रीज प्रिपेयर करनी है. Number of journal pages to permit cross section to ledger. Second is post to ledger accounts. Ledger accounts में इन transaction को हमने post भी करना है. And on the C part prepare a trial balance at June 30, 1994. तो हमने यहाँ पे final account के पहले तीन steps इकट्ठे perform करने हैं. First हमें journal entries complete करनी है, then उनको post करना है ledger में, and then उनको summarize करना है trial balance में. तो हम अपना सवाल शुरू करते हैं. On June 1st, Scott deposited $60,000 cash in bank account in the name of the business. तो पहली transaction में Scott ने cash को introduce करवाया business में, तो ये capital की entry है. The entry will be in the form on 1st June, cash account debited and Chris Scott capital account credited. क्योंकि यहाँ पे cash invest हुआ है, cash increase हो जाएगा, debit हो जाएगा और capital increase होके credit हो जाएगा $60,000. On the next entry, purchased a crop dusting aircraft from utility aircraft for
2,25,000, made 45,000 cash down payment and issue a note payable for 1,80,000. In this transaction, हमने एक aircraft purchase किया, which is an asset, asset increase होके debit, and इस asset के लिए हमने जो payment किया, वो cash down payment किया 45,000 और remaining payment जो है हमारी, वो credit terms पे और उसके लिए हमने note payable रखा है, so note payable will be credited. In the next transaction, on 4 June, paid Woodrow Airport 2,500 to rent office. And hangar space for the month. Airport में हमने office rent और hangar space के लिए rent pay किया है. That is $2,500. यहाँ पे ये हमारी expense की entry है. So entry will be rent account debit and cash account credited with $2,500 amount on 4th July, June. Sorry. In the next entry, June 15. Billed customer 8,320 for crop dusting services rendered during the first half of the June. First half of the June के लिए crop dusting revenue जो है वो prepare वो incur किया गया है और उसकी amount है 8,320 and this will be और ये revenue हमें cash में given cash में जो है receive नहीं हुआ. So the entry will be account receivable debit and crop dusting revenue will be credited with the said amount and said. So this transaction is completed as account receivable debit and crop dusting revenue credit with the said amount. In the next entry on 8th June, paid Hannigan Hangar 1,890 for maintenance and repair services. Repair or maintenance services के लिए हमने अपने customer को Hannigan Hangar को pay किया है 1,890. So this is an expense. On 15th June billed customer on 15 June paid 5,880 salaries to employees for services rendered during the first half of the June. Salaries pay ki hai, salaries ek expense hai aur expense increase hoke debit ho jayega, salaries expense debit and cash is credited on 15 June. In the next entry, 18th June paid Hannigan Hangar 1,890 for maintenance and repair services. Repair services hum jo hai wo incur kar rahe hain maintenance expense. So maintenance expense will be debited and cash amount, cash account is credited. In the next entry, on 25th June, collected 4,910 of the amount billed to customer on June 15. 15 June ko humne jo customer ko services render ki thi, uski amount jo hai wo hum ab receive kar rahe hain in cash. So cash account will be debited and account receivable credited with the said amount. And this will be the narration. In the next entry, on 30th June, billed customer 16,450 for crop dusting services rendered during the second half of the month. अगले next half of the month के लिए अगले 15 दिन के लिए हमने जो customers किसे services दी हैं और उसके बदले में हमें जो amount credit हुई है उसकी entry हम यहाँ पे लिख करेंगे. That is account receivable debited and crop dusting revenue is credited because these services are rendered but cash receive हमने इस month अभी इन services का नहीं किया. In the next entry, paid $6,000 salaries to employees for services rendered during the second half of the June. Next half of the June के लिए हम salaries जो है वो expense incur कर रहे हैं, so ये expense दोबारा से वो entry as it is हो जाएगी. Salaries account debit and cash account will be credited. Remaining two entries रह गई हैं. On 30th June, receive a fuel bill from Henry Feed and Fuel for 2,510 of aircraft fuel purchased during June. This amount is due by July 10. 10 July तक हमने Henry Feed and Fuel को 2,510 amount जो है pay करनी है क्योंकि हमने जो full month हमने aircraft के लिए जो fuel expense किया है ये उसका bill उनसे receive हुआ है. तो इसके लिए हम जो entry करेंगे that is expense entry, fuel expense debited and account payable amount account is credited. In the next entry, June 30, Scott withdraw $2,000 cash from the business for personal use. Personal use के लिए cash withdraw किया business से amount $2,000. So personal use के लिए जब भी कोई काम किया जाए, कोई withdraw किया जाए, that called drawings. So Chris Scott's drawing account is debited with cash account is credited.
being cash withdrawn for personal use. और यहाँ पे हमारा जो जर्नल एंट्री है वो कंप्लीट. सो हमने ये क्वेश्चन यहाँ पे कंप्लीट कर लिया है. अब हम इसके लिए लेजर अकाउंट बनाएंगे. और लास्ट हमने चैप्टर में जो लेजर अकाउंट्स बनाए थे वो लेजर्स हमने रनिंग बैलेंस लेजर मेथड से बनाए थे, लेकिन इस क्वेश्चन में इन्होंने हमसे नहीं कोई भी डिमांड की कि लेजर अकाउंट किस टाइप के बनाएंगे. तो फॉर योर लर्निंग हम जो लेजर अकाउंट्स बना रहे हैं दैट इज टी अकाउंट्स. इनको टी अकाउंट्स कहा जाता है बिकॉज जी हमने यहाँ पे टी अकाउंट्स बनाए हैं. सबसे पहला अकाउंट जो हम प्रिपेयर कर रहे हैं दैट इज कॉल्ड कैश अकाउंट. कैश अकाउंट में हम एंट्रीज करेंगे. सो यहाँ पे हमने जो पहला अकाउंट बनाया है टी अकाउंट दैट इज कैश अकाउंट. अब कैश अकाउंट में आपको पोस्टिंग करना सिखाएंगे कि कैश में पोस्टिंग जो है वो किस तरह से होती है. सबसे पहले हम अपने जर्नल की एंट्रीज पर जाएंगे और देखेंगे कि कैश अकाउंट डेबिट हो रहा है जिस एंट्री में उसको रिकॉर्ड करेंगे. कैश अकाउंट इन द फर्स्ट एंट्री कैश अकाउंट इज डेबिटेड विद ड्यू टू कैपिटल अकाउंट विद अमाउंट ऑफ $60,000 जैसा कि आप देख रहे हैं. अब हम इस टी अकाउंट में देखेंगे. टी अकाउंट की दो साइड्स होती हैं. राइट साइड इज कॉल्ड क्रेडिट साइड एंड लेफ्ट साइड इज कॉल्ड डेबिट साइड. जो जब भी कैश अकाउंट डेबिट होगा हम लेफ्ट साइड को यूज करेंगे और जब भी कैश अकाउंट क्रेडिट होगा हम राइट साइड को यूज करेंगे. तो इन दिस एंट्री इन द फर्स्ट एंट्री कैश अकाउंट इज डेबिटेड ड्यू टू कैपिटल अकाउंट. तो हम डेबिट साइड को यूज करेंगे और यहां पे लिखेंगे डेट डालेंगे एंट्री की June 1st क्रिस कॉट्स कैपिटल $60,000. इस तरह हम पहली एंट्री पोस्ट कर चुके हैं. इन द नेक्स्ट एंट्री एयरक्राफ्ट अकाउंट डेबिट कैश क्रेडिट नोट पेबल क्रेडिट. यहां पे भी कैश अकाउंट है बट यहां पे कैश अकाउंट क्रेडिट हो रहा है विद $45,000. तो हम कैश अकाउंट की टी अकाउंट की क्रेडिट साइड यूज करेंगे ड्यू टू एयरक्राफ्ट और अमाउंट हमने यहां पे कैश अकाउंट की ही मेंशन करनी है दैट इज $45,000. इन द नेक्स्ट एंट्री कैश इज अगेन क्रेडिटेड विद अमाउंट ऑफ $2,500. और आप फिर देख लें क्रेडिट साइड पे रेंट एक्सपेंस की वजह से ऑन द सेट डेट $2,500 को लिख दिया गया है. इन द ऑन 15 जून कैश अकाउंट इज नॉट इन्वॉल्व्ड सो देयर इज नो पोस्टिंग ऑन दैट डेट. अगेन ऑन 15 जून नेक्स्ट एंट्री इज ऑन कैश सैलरीज टू कैश. कैश क्रेडिट हो रहा है 5,880 की वजह से और आप ये देख सकते हैं कि क्रेडिट साइड पे सैलरीज एक्सपेंस भी लिखा गया है. इन द नेक्स्ट एंट्री मेंटेनेंस एक्सपेंस की वजह से कैश फिर क्रेडिट हो रहा है 1,890 से. सो यहाँ पे भी 18 डेट पे मेंटेनेंस एक्सपेंस की वजह से 1,890 क्रेडिट साइड पे मेंशन्ड है. इन द नेक्स्ट एंट्री कैश अगेन डेबिट हो रहा है अकाउंट रिसीवेबल की वजह से तो $4,910 विद 25 जून. तो डेबिट साइड पे अगेन सेकेंड एंट्री हमारे पास गिवन है अकाउंट रिसीवेबल $4,910 से. अगली एंट्री में हम देख सकते हैं कि कोई कैश की ट्रांजेक्शन अवेलेबल नहीं है. हम इसके बाद नेक्स्ट पे जाएंगे. नेक्स्ट एंट्री में अगेन कैश इन्वॉल्व है क्रेडिट साइड पर विथ $6,000 ऑन 30th June. आप देख सकते हैं 30 जून पे सैलरी एक्सपेंस फिर क्रेडिट साइड पे मेंशन है विथ $6,000. इन द नेक्स्ट एंट्री नो कैश इज इन्वॉल्व्ड एंड इन द लास्ट एंट्री कैश इज क्रेडिटेड ड्यू टू ड्राइंग्स विथ $2,000. सो इन द लास्ट एंट्री ड्राइंग अकाउंट इज मेंशन्ड विथ $2,000. अब टी अकाउंट में जो हमने बैलेंसिंग क्योंकि रनिंग लेजर बैलेंस में हम बैलेंसिंग साथ साथ करते हैं हमें बैलेंस पता चलता जाता है, लेकिन कैश अकाउंट में टी अकाउंट्स के अंदर हमें यहाँ पे बैलेंसिंग साथ साथ नहीं की तो हमें बैलेंस का नहीं पता चलता. तो टी अकाउंट से बैलेंसिंग एट द एंड ऑफ द मंथ होती है. अब यहाँ पे हम अपना अकाउंट क्लोज कर रहे हैं ऑन 30th June बैलेंस कैरिड डाउन लिखेंगे. बैलेंस कैरिड डाउन करने के लिए हमें करना क्या होगा बोथ साइड को हम टोटल करेंगे. विच एवर द साइड इज हैवियर हम उस साइड का टोटल दोनों साइड पे नीचे लिख देंगे और जो भी साइड छोटे टोटल की होगी उस साइड को हम बिगर साइड से माइनस कर देंगे और जिस साइड पे हमारे पास बैलेंस आता है वो लिख देंगे. लाइक अगर मैं इस साइड का टोटल करती दिस वॉज $64,910 एंड यहां पे हमारे पास $63,000+ टोटल था तो $1,640 की डेफिशिएंसी थी क्रेडिट साइड पे. सो क्रेडिट साइड पर बैलेंस कैरी डाउन मेंशन करके इस डेफिशिएंसी को शो कर देंगे एंड दिस विल बी कॉल्ड बैलेंस कैरी डाउन.
एक और बात यहाँ पे मैं आपको मेंशन करना चाहूंगी कि विच एवर साइड इज हैवियर, जो भी साइड हैवियर होती है बैलेंस उसी साइड का कहलाता है. लाइक इन दिस सिनेरियो डेबिट साइड इज हैवियर, सो कैश अकाउंट का जो बैलेंस है वो डेबिट बैलेंस है. ठीक है, इट इज मेंशन्ड ऑन क्रेडिट साइड बट ये बैलेंस डेबिट बैलेंस कहलाएगा. एक और अहम बात मैं आपको यहां बता दूं, मैं लास्ट अपनी वीडियो में भी आपको बता चुकी हूं कि जितने भी एसेट्स और एक्सपेंसेस के अकाउंट्स होते हैं इनके नॉर्मल बैलेंसेस डेबिट, और लायबिलिटीज कैपिटल और रेवेन्यू के अकाउंट्स होते हैं इनके नॉर्मल बैलेंसेस क्रेडिट होते हैं. फॉर टाइम सेविंग मैंने तमाम अकाउंट्स यहां प्रिपेयर किए हैं, क्योंकि अब आपको अंडरस्टैंडिंग डेवलप हो गई है टी अकाउंट की, तो मैं आपको बाकी अकाउंट्स शो कर देती हूँ और आप इसके मुताबिक अपने तमाम अकाउंट्स प्रिपेयर कर सकते हैं. द नेक्स्ट अकाउंट फॉर दिस क्वेश्चन इज अकाउंट रिसीवेबल, और इसका डेबिट बैलेंस हमारे पास आ रहा है 19,860. तमाम ट्रांजेक्शन की पोस्टिंग कर दी गई है और डेबिट बैलेंस क्रेडिट साइड पे मेंशन है. नेक्स्ट अकाउंट हमारे पास एयरक्राफ्ट अकाउंट है, इसके भी तमाम पोस्टिंग कर दी गई है और इसका भी डेबिट बैलेंस, क्योंकि एयरक्राफ्ट इज एन एसेट, इसका नॉर्मल बैलेंस डेबिट बैलेंस है 2,25,000 से हमारे पास यहाँ पे गिवन है. इन द नेक्स्ट एंट्री, इन द नेक्स्ट अकाउंट हमारे पास जो अवेलेबल है दैट इज नोट पेबल अकाउंट. नोट पेबल अब हमारे पास यहाँ पे नोट पेबल है, इसकी भी पोस्टिंग कर दी गई है. नोट पेबल के हवाले से हमारे पास एक ही एंट्री थी, और क्योंकि ये लायबिलिटी है इसके साइड पे आप देखें क्रेडिट साइड पे डेबिट साइड पे बैलेंस आ रहा है विच इज क्रेडिट बैलेंस ऑफ 1,80,000. इसी तरह अकाउंट पेबल का भी बैलेंस है, क्रिस स्कॉट कैपिटल अकाउंट का बैलेंस है एंड ड्राइंग अकाउंट का भी बैलेंस है. ये हमारे पास रेवेन्यू अकाउंट है, रेवेन्यू अकाउंट का हमारे पास बैलेंस 24,770 है. नेक्स्ट मेंटेनेंस एक्सपेंस अकाउंट है, इसका बैलेंस भी हमारे पास डेबिट बैलेंस है 1,890. इसके बाद फ्यूल एक्सपेंस अकाउंट है और इसका डेबिट बैलेंस हमारे पास $2,510 है. इन द नेक्स्ट इसके बाद हमारे पास सैलरीज अकाउंट है, सैलरीज अकाउंट का डेबिट बैलेंस 11,880 है एंड रेंट एक्सपेंस अकाउंट है, रेंट एक्सपेंस का हमारे पास डेबिट बैलेंस $2,500 है. अब हमारे सारे अकाउंट्स यहाँ पे कंप्लीट हो चुके हैं और अब हम अपने नेक्स्ट स्टेप की तरफ जाएंगे, दैट इज ट्रायल बैलेंस. ट्रायल बैलेंस के लिए हमारे पास दो कॉलम होते हैं, डेबिट कॉलम क्रेडिट कॉलम. अपने तमाम लिस्ट ऑफ अकाउंट्स यहाँ पे लिख देने होते हैं. दिस इज अ समरी ऑफ ऑल लेजर अकाउंट्स. यहाँ पे हम समरी भी कर बनाते हैं और अर्थमेटिकल एक्यूरेसी भी चेक करते हैं हमारे तमाम जर्नल एंड लेजर तक के प्रोसेस की. तो यहाँ पे आप देख सकते हैं जैसे कि कैश एक डेबिट हमारे पास एसेट अकाउंट था और इसका बैलेंस हमारे पास 1,640 आ रहा था और ये डेबिट बैलेंस था, तो हमने इसे डेबिट के कॉलम में लिखा है. इसी तरह तमाम एसेट्स, देन लायबिलिटीज, कैपिटल, ड्राइंग, रेवेन्यू और फिर तमाम एक्सपेंसेस की लिस्ट बना दी गई है और उनके रेलिवेंट बैलेंसेस उनके सामने लिख दिए गए हैं, जैसा कि आपने अभी तमाम अकाउंट्स में देखा. और आप देख सकते हैं कि एट द लास्ट इनका दोनों साइड्स का डेबिट एंड क्रेडिट का टोटल इक्वल आ रहा है. अगर ये इक्वल ना आ रहा हो तो इट मीन्स यहाँ कहीं पे अर्थमेटिकल एरर गिवन है, तो हमें उस एरर को रेक्टिफाई करना होगा. और यहाँ पर हमारी थर्ड रिक्वायरमेंट भी पूरी होती है ट्रायल बैलेंस की और दिस क्वेश्चन इज कंप्लीटेड. जी फ्रेंड्स, अब हम अपना फोर्थ क्वेश्चन यहाँ पे स्टार्ट करेंगे. प्रॉब्लम 3A-4, प्लेलैंड ऑपरेट्स अ मिनिएचर गोल्फ कोर्स ऑन रेंटेड लैंड. ये गोल्फ कोर्स की रेंटेड लैंड के ऊपर है, उसके हवाले से है, विदिन अ सिटी पार्क. फॉलोइंग इज अ कंपनीज एडजस्टेड बैलेंस एट 31 दिसंबर 1994. द कंपनी क्लोजेज इट्स अकाउंट एट द एंड ऑफ ईच कैलेंडर ईयर. अमंग द सेप्टेम्बर ट्रांजेक्शन वर द फॉलोइंग. ये ट्रांजेक्शन गिवन है, इंस्ट्रक्शन हमें क्या गिवन है, प्रिपेयर जर्नल एंट्रीज इंक्लूडिंग एक्सप्लेनेशन ऑफ द वर्ता. ना बच्चे ना, ना बच्चे ना. हमें यहाँ पे एडजस्टेड ट्रायल बैलेंस गिवन है. द कंपनी इज प्लेलैंड एडजस्टेड ट्रायल बैलेंस. ये अकाउंट हमारे पास हैं कैश, अकाउंट रिसीवेबल, बिल्डिंग, एक्यूमुलेटेड डेप्रिसिएशन, गोल्ड फ्रॉड स्ट्रक्चर, एक्यूमुलेटेड डेप्रिसिएशन, अकाउंट पेएबल, सैलरीज पेएबल, कैपिटल, ड्राइंग, एडमिशन रेवेन्यू, एडवर्टाइजिंग एक्सपेंस, रेंट एक्सपेंस,
repair expense, salvage expense, light and power expense, and depreciation expense of the both of the assets. So what are the instructions? Prepare an income statement and statement of owner's equity for the year ended 31st December 1994 and prepare balance sheet in report form as of 31st December 1994. सो हमें यहाँ पे तीन स्टेटमेंट्स बनानी है. सबसे पहले हमारी जो स्टेटमेंट है वो इनकम स्टेटमेंट है. जैसा कि आप सबको पता है इनकम स्टेटमेंट जो है दैट इज अ समरी ऑफ रेवेन्यू एंड एक्सपेंसेस. इसमें हम रेवेन्यू और एक्सपेंसेस एंटर करेंगे. और सेकंड थिंग यहाँ पे क्योंकि ये सर्विस बिजनेस का हम क्वेश्चन कर रहे हैं, एक न्यूमेरिकल कर रहे हैं, तो सर्विसेज बिजनेसेस के लिए हम सिंगल स्टेप इनकम स्टेटमेंट बनाएंगे. द इनकम स्टेटमेंट विल बी लाइक दिस. इन दिस आप देख सकते हैं ये हमारे पास इनकम स्टेटमेंट मैंने प्रिपेयर कर ली है. प्ले लैंड कंपनी नेम सबसे पहले हेडिंग देंगे. इनकम स्टेटमेंट फॉर द ईयर एंडेड 31st December 1994. ये हेडिंग्स दीज हेडिंग्स आर वेरी इंपॉर्टेंट फॉर एनी स्टेटमेंट. नेक्स्ट हमारे पास जो हमने सिंगल स्टेप में हमारा जो स्ट्रक्चर है वो होगा, सबसे पहले हम रेवेन्यू की हेडिंग देंगे और जितने भी रेवेन्यू इस क्वेश्चन में हम वो इनलिस्ट करेंगे. अगर हम थोड़ा गौर करें तो क्वेश्चन में हमारे पास सिर्फ एक ही मेन रेवेन्यू गिवन है, दैट इज एडमिशन रेवेन्यू ऑफ 1,92,000 एंड देन उसके बाहर कुछ एक्सपेंसिस गिवन है. तो आप ये देख सकते हैं हमने रेवेन्यू इनलिस्ट कर दिया है, एडमिशन रेवेन्यू 1,92,000 एंड जितने भी एक्सपेंसिस और गिवन है, रेंट एक्सपेंस, रिपेयर एक्सपेंस, एडवर्टाइजिंग एक्सपेंस, सैलरीज एक्सपेंस, लाइट एंड पावर एंड बोथ ऑफ द डेप्रिसिएशन, इनको इनलिस्ट कर दिया और इनका मेन जो हेड है उसमें हमने इसको एड अप कर दिया. दोनों को माइनस करेंगे और द रिमेनिंग विल बी नेट इनकम और द नेट प्रॉफिट. रेवेन्यू क्योंकि ज्यादा है और एक्सपेंसिस कम है तो हमारे पास नेट प्रॉफिट होगा. अगर रेवेन्यू कम और एक्सपेंसिस ज्यादा हो तो हमारे पास यहाँ पे नेट लॉस होगा. तो रेवेन्यू को एक्सपेंसिस से माइनस कर देंगे, द आंसर विल बी 31,300. इन द सेकेंड रिक्वायरमेंट दे वर आस्क्ड टू प्रिपेयर ओनर्स इक्विटी स्टेटमेंट ऑफ ओनर्स इक्विटी. तो ये हमारे पास स्टेटमेंट ऑफ ओनर इक्विटी भी प्रिपेयर्ड है. स्टेटमेंट ऑफ ओनर इक्विटी के फॉर्मेट में हमें सबसे पहले कंपनी नेम हेडिंग देनी है, स्टेटमेंट ऑफ ओनर्स इक्विटी फॉर द ईयर एंडेड 31st December 1994. इन दिस फॉर्मेट हमें सबसे पहले जो मेंशन करनी है दैट इज कैपिटल बिगिनिंग अमाउंट. साल शुरू होने से पहले जो कैपिटल था वो अमाउंट लिखनी है. लेन जॉर्ज कैपिटल बिगनिंग 1,08,000 और ये अमाउंट हमें हमारे ट्रायल बैलेंस में गिवन होगी. लेन जॉर्ज कैपिटल इज 1,08,000. नेट इनकम जिसका आंसर हमें इनकम स्टेटमेंट से मिला था वो यहाँ पे ऐड कर देंगे 31,300 और ऐड करके जो सब टोटल आएगा उसमें से हम अपनी ड्राइंग्स को लेस कर देंगे. ये इफेक्ट हमने तीन इफेक्ट हमने ओनर्स इक्विटी स्टेटमेंट में देने होते हैं. फर्स्ट ऑफ ऑल नेट इनकम को ऐड करना होता है. अगर कोई फ्रेश कैपिटल या न्यू कैपिटल हमें ड्यूरिंग द ईयर इंट्रोड्यूस कराया जाए वो भी इसमें ऐड कर देते हैं और ड्राइंग्स को लेस कर देते हैं. जो रिमेनिंग अमाउंट हमारे पास बच जाएगी दैट विल बी लैंड जॉर्ज कैपिटल क्लोजिंग और ये अमाउंट अब हम ट्रायल बैलेंस बैलेंस शीट में ट्रांसफर कर देंगे. इन द थर्ड रिक्वायरमेंट हमसे जो नेक्स्ट स्टेटमेंट पूछी गई है दैट इज बैलेंस शीट. सो इन द थर्ड रिक्वायरमेंट हमसे बैलेंस शीट रिक्वायर्ड की गई है. तो प्ले लैंड सबसे पहले हेडिंग देंगे, कंपनी नेम, देन बैलेंस शीट एज ऑन. ओके, यहाँ पे हम एक बात मेंशन जरूर करूंगी कि इनकम स्टेटमेंट जो है स्टेटमेंट फॉर द होल ईयर होती है तो उस हेडिंग में हम लिख दें फॉर द ईयर एंडेड, यानी कि ये स्टेटमेंट इनकम स्टेटमेंट पूरे साल के दौरान होने वाली तमाम एक्टिविटीज को शो कर रही है, तमाम एक्टिविटीज जो रेवेन्यू और एक्सपेंसिस से रिलेटेड है. जबकि बैलेंस शीट एज ऑन वर्ड्स के साथ होती है, मतलब एट दैट प्रेजेंट डेट, जिस डेट की बात हो रही है सिर्फ इसी डेट पे ये बैलेंस शीट एग्जिस्ट करती है. इट डजेंट मीन कि ये पूरे साल के लिए वैलिड है. ऑन द नेक्स्ट डेट या एक दिन पहले या एक दिन बाद इस डेट के बैलेंस शीट में चेंजेस आ सकती हैं ड्यू टू एनी ट्रांजेक्शन. सो बैलेंस शीट यहाँ पे हम इंटरनेशनल फॉर्मेट पे लेके आएंगे. सबसे पहले हमारे पास एसेट्स की हेडिंग है और एसेट में हमारे पास लिक्विड एसेट सबसे पहले है, कैश अकाउंट, इसकी अमाउंट, अकाउंट रिसीवेबल, बिल्डिंग और इसमें से एक्यूमुलेटेड डेप्रिसिएशन को यहाँ पे हम लेस कर देंगे. एस बिल्डिंग इज 60,000 एंड इसमें एक्यूमुलेटेड डेप्रिसिएशन 12,000 थी, लेस करके मेन कॉलम में 48,000 ट्रांसफर कर देंगे. तमाम एसेट्स लिखने के बाद टोटल एसेट्स के मेंशन करेंगे और इसकी अमाउंट है 1,24,300 और हम अपने टोटल को डबल अंडरलाइन करेंगे. नेक्स्ट एंट्री विल बी
हेडिंग विल बी लाइबिलिटीज एंड ओनर्स इक्विटी. सबसे पहले यहाँ पे हम लाइबिलिटीज स्टेट करेंगे. क्वेश्चन में हमारे पास दो लाइबिलिटीज गिवन थी, अकाउंट पेएबल सैलरीज पेएबल. अकाउंट पेएबल सैलरीज पेएबल के बाद हमारे पास जो टोटल लाइबिलिटीज बन गई दैट विल बी 10,000. फिर ओनर्स इक्विटी, हमारे पास लेन जॉर्ज कैपिटल, ये ओनर्स इक्विटी हमें जो मिलेगी ये ओनर्स इक्विटी स्टेटमेंट से मिलेगी, दैट इज 1,14,300 आंसर आया था. ये इसमें एडअप कर देंगे. अब हमारे पास टोटल लाइबिलिटी और कैपिटल को ऐड करके जो अमाउंट आएगा दैट इज 1,24,300 विच इज इक्वल टू टोटल एसेट्स. तो यहाँ पे हमारी अकाउंटिंग क्वेश्चन भी जस्टिफाई हो रही है, एसेट इक्वल टू लाइबिलिटीज प्लस ओनर्स इक्विटी. सो ये क्वेश्चन यहाँ पे हमारा कंप्लीट हो जाता है. जी अब हम 3A-5 को देखते हैं. प्रॉब्लम 3A-5 स्टेट्स यूजिंग द एडजस्टेड ट्रायल बैलेंस इन प्रेजेंटेड इन प्रॉब्लम 3A-4. 3A-4 में जो ट्रायल बैलेंस है हमने इसी डाटा को यूज करना है. प्रिपेयर जर्नल एंट्री टू क्लोज द अकाउंट, यहाँ पे क्लोजिंग एंट्रीज मांग रहे हैं. यूज 4 एंट्रीज और इन क्लोजिंग एंट्रीज की डिटेल्स दी गई हैं. बी Assume that in the following playland again had 1,92,000 of admission revenue but expenses increased 2,00,000. सबसे पहले हम पार्ट ए को यूज करते हैं. इन द पार्ट ए हमसे क्लोजिंग एंट्रीज मांगी जा रही हैं. जी यहां पे हमसे सबसे पहले क्लोजिंग एंट्रीज डिमांड की जा रही हैं, रिक्वायर की जा रही हैं. क्लोजिंग एंट्रीज 4 टाइप्स की होती हैं. इसमें सबसे पहले क्लोजिंग एंट्री जो होती है वो रेवेन्यूज की होती है. रेवेन्यूज को हमने इनकम समरी में क्लोज करना होता है और जब रेवेन्यूज इनकम समरी में क्लोज होते हैं तो जितने भी रेवेन्यूज हैं ट्रायल बैलेंस में गिवन होते हैं उन्हें हम डेबिट कर देते हैं और इनकम समरी अकाउंट को क्रेडिट कर देते हैं ऑन द लास्ट ऑफ द ईयर डेट. तो 31 दिसंबर को हमारी एंट्री बनेगी एडमिशन रेवेन्यू अकाउंट डेबिट और इनकम समरी अकाउंट क्रेडिट विद 1,92,000 एंड नरेशन विल बी टू क्लोज रेवेन्यू अकाउंट. द सेकेंड एंट्री विल बी टू क्लोज एक्सपेंसिज अकाउंट. जितने भी एक्सपेंसेस ट्रायल बैलेंस में गिवन हैं उन सब एक्सपेंसेस को हम क्रेडिट कर देंगे और इनकम समरी को हम डेबिट कर देंगे. तो आप देख सकते हैं इनकम समरी अकाउंट डेबिट हो रहा है. रेंट एक्सपेंस, एडवर्टीजमेंट एक्सपेंस, रिपेयर, सैलरीज, लाइट एंड पावर एंड डेप्रिसिएशन आर क्रेडिटेड विद देयर रिस्पेक्टिव अमाउंट और इन सब अमाउंट के टोटल से इनकम समरी अकाउंट डेबिट हो रहा है इन ऑल्टरनेट. इन दोनों एंट्रीज का कंपैरिजन करें तो डेबिट और क्रेडिट को कंपेयर करें तो हमें यह पता चलता है क्या रेवेन्यू ज्यादा है या एक्सपेंसेस. अगर रेवेन्यू ज्यादा है एक्सपेंसेस से तो हमारे पास यहां पर प्रॉफिट, नेट प्रॉफिट की सिचुएशन बन रही है. आप देख सकते हैं रेवेन्यूज 1,92,000 है और तमाम एक्सपेंसिस मिला के 1,60,700 है. सो इसका मतलब हमारे पास 31,300 के का नेट प्रॉफिट आ रहा है. और जब भी नेट प्रॉफिट आएगा हम नेट प्रॉफिट या नेट इनकम को कैपिटल अकाउंट में ट्रांसफर करेंगे और ट्रांसफर करने के लिए हमारे पास जो एंट्री बनेगी दैट विल बी इनकम समरी अकाउंट डेबिट एंड लेन जॉर्ज कैपिटल अकाउंट क्रेडिट. बिकॉज कैपिटल इज इंक्रीजेस ड्यू टू नेट इनकम तो कैपिटल इंक्रीज होगी क्रेडिट हो जाएगा एंड ऑल्टरनेटिवली इनकम समरी अकाउंट डेबिट हो जाएगा. फोर्थ एंट्री जो क्लोजिंग एंट्रीज होती हैं उनमें लास्ट एंड फोर्थ एंट्री ड्राइंग्स को ट्रांसफर करना होता है और ड्राइंग्स को भी हम कैपिटल अकाउंट में ट्रांसफर करते हैं. ऑन दिसंबर 31st लेन जॉर्ज कैपिटल अकाउंट डेबिट एंड लेन जॉर्ज ड्राइंग्स अकाउंट इज क्रेडिटेड विद $25,000 जो के हमारे पास ट्रायल बैलेंस में अमाउंट गिवन थी. ऑन द सेड अमाउंट हमने ड्राइंग्स को कैपिटल में ट्रांसफर कर दिया और यहां पे हमारे तमाम क्लोजिंग एंट्रीज कंप्लीट हो गई. अब यहां पे हम बी पार्ट पे देखते हैं. बी पार्ट में हमसे क्या रिक्वायर किया जा रहा है. Assume that in the following year, Playland again had 1,92,000 of admission revenue, but expenses increases to 2,00,000. They are asking कि अगर revenue हमारे पास दोबारा से assume किया जाए कि revenue हमारे पास उतना ही है 1,92,000, but expense increase होके 2,00,000 पे चले गए. Assuming that revenue account and all expenses account have been closed and into the income summary account on December 31st, prepare general entry to close the income summary account. सिनेरियो को यहाँ पे आप समझ. जी तो अब हम अपना नेक्स्ट क्वेश्चन स्टार्ट करेंगे दैट इज A3A-6. इन दिस क्वेश्चन दे आस्क द ऑपरेशन ऑफ सनसेट रियलिटी कंसिस्ट ऑफ ऑब्टेनिंग लिस्टिंग ऑफ हाउसेज बीइंग ऑफर्ड फॉर सेल बाय ओनर्स एडवर्टाइजिंग दीज हाउसेज एंड शोइंग देम टू परस्पेक्टिव ऑफ बायर्स. द कंपनी अर्न्स रेवेन्यू इन द फॉर्म ऑफ कमीशन. द बिल्डिंग एंड ऑफिस इक्विपमेंट यूज इन द बिजनेस वर एक्वायर्ड ऑन January 1st. The current year and were immediately placed in use. Useful life of the building was estimated to be 30 years, that of the office equipment 5 years.
The company closes its accounts monthly on March 31st current year. The trial balance is as follows. The sunset January trial balance is given as below. These are the accounts and these are the debit and credit balances. From the trial balance supplementary data given, prepare the following as 31st March 19. First, hamare paas jo requirement hai, A requirement, adjusting entry for depreciation during March of building and office equipment. Humne yahan pe adjusting entry karni hai depreciation ki. And yahan pe inhone hume hints bhi de diye depreciation calculate karne ke liye. That is building 72,000 cost divided by its estimated life, that is 30 years, into 1 month's depreciation. Unhone hume iski date of purchase batai hai. Closing date से पहले इसको a 1 month ही हुआ use करते हुए तो हम 1/12 करके इसको calculate करेंगे. Similarly with office equipment, 24,000 cost divided by 5 year estimated life multiplied by 1/12 मतलब 1 month depreciation calculate करनी है. The entry will be like depreciation account debited with the name building and accumulated depreciation credited. क्योंकि depreciation हमारे पास expense होता है, increase होके debit हो जाएगा and accumulated depreciation with nature एक liability है, तो increase होके credit हो जाएगी और amount हमारे पास building की calculate करेंगे तो 200 आएगी. Similar entry will be passed for depreciation of office equipment debited and accumulated depreciation is credited with $400. तो ये हमारे पास adjusting entry complete हो गई. Next requirement is about adjusted trial balance. ट्रायल बैलेंस हमें गिवन है और अकाउंटिंग साइकिल का नेक्स्ट पार्ट हमारे पास होता है एडजस्टमेंट के बाद एडजस्टेड ट्रायल बैलेंस, जिसमें हमने ट्रायल बैलेंस में इन एंट्रीज का इफेक्ट देना होता है. सो आप देख सकते हैं हमने एडजस्टेड ट्रायल बैलेंस यहाँ प्रिपेयर किया हुआ है. हेडिंग इज सनसेट रियल्टी एडजस्टेड ट्रायल बैलेंस डेप अकाउंट मार्च 31st 19. तमाम अकाउंट्स की लिस्ट हम प्रिपेयर कर लेंगे बिल्कुल वैसे ही जैसे ट्रायल बैलेंस में है. दो अकाउंट्स पे यहाँ पे हमारा इफेक्ट आएगा. वन इज डेप्रिसिएशन अकाउंट, क्योंकि एक्सपेंसेस हैं ये हमारे इंक्रीज हो जाएंगे विद सेड अमाउंट्स एंड एक्यूमुलेटेड डेप्रिसिएशन हमारी यहाँ पे ऐड अप हो जाएगी. ऑलरेडी हमारे पास एक्यूमुलेटेड डेप्रिसिएशन गिवन थी इन द क्वेश्चन वाज 400. एक्यूमुलेटेड डेप्रिसिएशन बिल्डिंग वाज 400. 200 न्यू एक्यूमुलेटेड डेप्रिसिएशन यहाँ पे ऐड अप हुई है और न्यू एक्यूमुलेटेड डेप्रिसिएशन ऐड होके $600 हो जाएगी. इसी तरह हमारे पास ऑलरेडी जो accumulated depreciation क्वेश्चन में गिवन थी नेक्स्ट hmm. हमारे पास जो accumulated depreciation ऑफिस इक्विपमेंट की गिवन थी दैट वॉज 800 और न्यू depreciation इसमें ऐड हो जाएगी जो कि हमारे पास 400 थी. तो 400 ऐड होके दैट विल बिकम 1200. और डेप्रिसिएशन एक्सपेंस क्योंकि लिस्ट में हमारे पास अवेलेबल नहीं थे यहाँ पे इंक्रीज हो जाएंगे 200 और 400 रिस्पेक्टिवली और एक नया ट्रायल बैलेंस हमारे पास बन जाएगा दैट विल बी कॉल्ड एडजस्टेड ट्रायल बैलेंस, क्योंकि यहाँ पे जो हमने एडजस्टमेंट की है उसके इफेक्ट भी इसमें शो हो रहे हैं. थर्ड रिक्वायरमेंट जो हमसे की जा रही है वो है इनकम स्टेटमेंट, स्टेटमेंट ऑफ एनुअल इक्विटी फॉर द मंथ ऑफ मार्च एंड द बैलेंस शीट एट 31st March इन रिपोर्ट फॉर्म. सो यहाँ पे अब हम इनकम स्टेटमेंट प्रिपेयर करेंगे. सनसेट रियल्टी इनकम स्टेटमेंट रेवेन्यू लिखेंगे $20,000 हमारे पास गिवन है. तमाम एक्सपेंसेस को लिस्ट डाउन करेंगे रेवेन्यू माइनस एक्सपेंसेस हमारी नेट इनकम विल बी 3,900. नेक्स्ट हमसे इन्होंने ओनर्स इक्विटी डिमांड की है. सिमिलरली लास्ट क्वेश्चन की तरह हम ओनर इक्विटी भी यहाँ पे प्रिपेयर कर लेंगे. एलन नॉर्टन बिगनिंग कैपिटल नेट इनकम ऐड हो जाएगी, ड्राइंग्स लेस हो जाएंगी और हमारे पास क्लोजिंग एंड बैलेंस आ जाएगा दैट इज 39,700. चलो अब हमारे पास थर्ड रिक्वायरमेंट इज बैलेंस शीट. बैलेंस शीट हमारे पास प्रिपेयर्ड है. सनसेट रियल्टी एसेट्स हमारे पास गिवन थे ट्रायल बैलेंस में और दूसरे ट्रायल बैलेंस से हम डाटा लेंगे. एसेट्स यहाँ पे मेंशन करेंगे सारे अकाउंट रिसीवेबल लैंड एक्यूमुलेटेड डेप्रिसिएशन लेस करके हम एसेट्स की वैल्यू भी लिख देंगे. टोटल एसेट विल बी 1,30,700. लाइबिलिटीज एंड ओनर्स इक्विटी, पहले लाइबिलिटीज आ जाएंगी फिर ओनर इक्विटी जो कि स्टेटमेंट ऑफ ओनर इक्विटी से आएगी
एंड टोटल लाइबिलिटीज प्लस ओनर इक्विटी विल बी 1,30,700। और यहाँ पर ये क्वेश्चन भी द फोर्थ पार्ट ऑफ दिस क्वेश्चन इज क्लोजिंग एंट्री पूछी जा रही है। क्लोजिंग एंट्री जैसे हम अब आपको पहले बताई जा चुकी हैं कि क्लोजिंग एंट्रीज में सबसे पहले रेवेन्यू को क्लोज करने की एंट्री होती है। सो दिस इज द अकाउंट हमने बना लिए हुई हैं, कमीशन ऑन डेबिट, इनकम समरी क्रेडिट, फिर एक्सपेंसेस क्लोज करिए जाएंगे, इनकम समरी अकाउंट डेबिट और जितने भी एक्सपेंसेस हैं उन्हें क्रेडिट कर दिया जाएगा। थर्ड स्टेप पे हम कैपिटल पे ट्रांसफर करेंगे जो भी इनकम समरी का बैलेंस होगा। और इस सूरत हाल में, इस सिनेरियो में हमारे पास नेट प्रॉफिट आ रहा है 3,900, तो हम इनकम समरी डेबिट और कैपिटल अकाउंट को क्रेडिट कर देंगे। देन ड्राइंग्स की एंट्री है, कैपिटल डेबिट और ड्राइंग अकाउंट क्रेडिट विद द ड्राइंग्स अमाउंट $2,000। इन द नेक्स्ट एंट्री दे आर आस्किंग अबाउट इन द ई पार्ट आफ्टर क्लोजिंग ट्रायल बैलेंस। आफ्टर क्लोजिंग ट्रायल बैलेंस में हमने एडजस्टेड ट्रायल बैलेंस में इफेक्ट देना है और जितने भी रेवेन्यू एक्सपेंस अकाउंट थे वो लेस कर देंगे, इससे हमारा क्लोजिंग एंट्रीज का इफेक्ट आ रहा है। तो आप देख सकते हैं दिस इज द आफ्टर क्लोजिंग ट्रायल बैलेंस, हेडिंग में गिवन है आफ्टर क्लोजिंग ट्रायल बैलेंस। यहाँ पे हमारे पास एसेट्स हैं विद देयर सेट अमाउंट्स, एक्युमुलेटेड डेप्रिसिएशन, लाइबिलिटीज हैं, कैपिटल का हमारे पास न्यू बैलेंस होगा जो स्टेटमेंट ऑफ ओनर इक्विटी से आएगा, और तमाम रेवेन्यू एक्सपेंस अकाउंट और ड्राइंग अकाउंट यहाँ से ख़त्म हो जाएंगे क्योंकि उनकी क्लोजिंग एंट्रीज हो चुकी हैं और वो अकाउंट अब फर्दर अपने बैलेंसेस को कैरी नहीं करेंगे। और यहाँ हमारे पास ये क्वेश्चन कंप्लीट होता है। नाउ वी विल डू आवर लास्ट क्वेश्चन ऑफ दिस ग्रुप, प्रॉब्लम 3A-7। एप्पल स्टाइन MD आफ्टर कंप्लीटिंग हर मेडिकल एजुकेशन एस्टैब्लिश्ड हर ओन प्रैक्टिस ऑन 1 May, द फॉलोइंग ट्रांजेक्शन अकर ड्यूरिंग द 1 month। दीज आर द ट्रांजेक्शंस गिवन, एंड यहाँ पे हमारे पास इंस्ट्रक्शंस हैं, जर्नलाइज द ट्रांजेक्शंस, देन पोस्ट टू लेजर, प्रिपेयर ट्रायल बैलेंस, देन एडजस्टिंग एंट्री, देन एडजस्टेड ट्रायल बैलेंस, प्रिपेयर इनकम स्टेटमेंट, ओनर इक्विटी, बैलेंस शीट, देन क्लोजिंग एंट्रीज एंड लेजर, प्रिपेयर आफ्टर क्लोजिंग एंट्रीज। सो हम यहाँ पे देख रहे हैं कि हमसे फुल फ्लैज अकाउंटिंग साइकिल डिमांड किया जा रहा है, और आई एम वेरी होपफुल कि अभी तक जितनी भी हमने वीडियो प्रिपेयर की है, आपने वीडियो देखी है, आप इन तमाम स्टेप्स को बहुत अच्छे से जान चुके होंगे। अब मैं आपको इन सब का सलूशन दिखा देती हूँ और आप खुद से इन एंट्रीज को करने के काबिल हो चुके होंगे। तो ये हमने कुछ लेजर एंट्रीज प्रिपेयर की हैं फ्रॉम 1 May to 4 March। आपकी हेल्प के लिए ये तमाम एंट्रीज यहाँ पे गिवन है, 15 March से 31 March तक। यूटिलिटीज़ तक हमारे पास ये तमाम एंट्रीज हमने यहाँ पे कंडक्ट करके अपना ए पार्ट गिवन कंप्लीट कर लिया। ऑन द बी पार्ट आपको तमाम लेजर अकाउंट्स शो किए जाएंगे। सबसे पहला अकाउंट हमारे पास कैश अकाउंट है, और ये आप देख सकते हैं कैश अकाउंट, देन अकाउंट रिसीवेबल। नेक्स्ट 3 अकाउंट्स आर मेडिकल इंस्ट्रूमेंट्स, ऑफिस इक्विपमेंट, नोट्स पेबल, इन सब के बैलेंसेस भी गिवन है। नाउ अकाउंट पेबल, एप्पल स्टाइन कैपिटल, एप्पल स्टाइन ड्राइंग अकाउंट, नाउ फी अर्नड, मेडिकल सप्लाइज, रेंट एक्सपेंसेस, सैलरीज एक्सपेंसेस, यूटिलिटी अकाउंट। एंड यूटिलिटी अकाउंट तक हमने अपने तमाम लेजर अकाउंट्स कंप्लीट कर लिए हैं। द नेक्स्ट एंट्री दिस इज द ट्रायल बैलेंस, और ट्रायल बैलेंस का टोटल है 26,700। इसके बाद हम एडजस्टिंग एंट्रीज बनाएंगे इन ऑन डी पार्ट। अब हमारे पास नेक्स्ट स्टेप होता है ट्रायल बैलेंस बनाने के बाद एडजस्टिंग एंट्रीज। तो आप देख सकते हैं डेप्रिसिएशन की एडजस्टिंग एंट्रीज हमने दोनों कर ली हैं,
इसके बाद हम इन डेप्रिसिएशन की जो हमने एडजस्टिंग एंट्रीज की हैं इनके इनको पोस्ट करेंगे लेजर में, तो आप देख सकते हैं सबसे पहले हमारे पास डेप्रिसिएशन अकाउंट है, डेप्रिसिएशन ऑफिस इक्विपमेंट, एक्यूमुलेटेड डेप्रिसिएशन मेडिकल इंस्ट्रूमेंट, दिस इज़ एक्यूमुलेटेड डेप्रिसिएशन ऑफिस इक्विपमेंट। उन एडजस्टिंग एंट्रीज के बाद हमने उनको पोस्ट किया लेजर में, लेजर में पोस्ट करने के बाद उनका ट्रायल बैलेंस पे इफेक्ट देंगे और आप देख सकते हैं आप एक्यूमुलेटेड डेप्रिसिएशन के अकाउंट्स और डेप्रिसिएशन के अकाउंट्स ऐड अप हो चुके हैं एडजस्टेड ट्रायल बैलेंस में और इसका बैलेंस जो है दोनों तरफ टोटल $27,070 है। एडजस्टेड एंट्रीज बनाने के बाद एडजस्टेड ट्रायल बैलेंस बनता है और एडजस्टेड ट्रायल बैलेंस के बाद हम स्टेटमेंट्स बनाते हैं। हमारी पहली स्टेटमेंट इनकम स्टेटमेंट होती है और ये बिल्कुल हमने प्रिपेयर कर लिया है, रेवेन्यू एक्सपेंसेस माइनस कर देंगे, नेट इनकम हमारे पास आ रही है $1,050। इनकम स्टेटमेंट के बाद स्टेटमेंट ऑफ ओनर्स इक्विटी आप देख सकते हैं, ओनर्स इक्विटी क्योंकि यहाँ पे बिजनेस स्टार्ट था तो हमने पहली लाइन लिखनी है इनिशियल इन्वेस्टमेंट बाय ओनर ऑन दैट डेट, उसके बाद एड इनकम लेस ड्राइंग्स एंड हमारे पास न्यू कैपिटल आ गया क्लोजिंग कैपिटल फॉर एप्लस टाइन दैट इज $12,075। स्टेटमेंट ऑफ ओनर इक्विटी के बाद हम यहाँ बैलेंस शीट प्रिपेयर करेंगे और बैलेंस शीट की दोनों साइड का टोटल आ रहा है $20,715। बैलेंस शीट प्रिपेयर करने के बाद हमारा नेक्स्ट स्टेप होता है क्लोजिंग एंट्रीज प्रिपेयर करना। क्लोजिंग एंट्रीज प्रिपेयर करेंगे, सबसे पहले रेवेन्यू को क्लोज करेंगे, उसके बाद इनकम एक्सपेंसेस को क्लोज करेंगे इनकम समरी में, देन कैपिटल को नेट प्रॉफिट या नेट लॉस को कैपिटल में ट्रांसफ़र करेंगे एंड देन ड्राइंग की एंट्री करेंगे, ड्राइंग को कैपिटल में ट्रांसफ़र करेंगे। जितनी भी क्लोजिंग एंट्रीज हैं उन सब एंट्रीज का लेजर में पोस्ट करेंगे, लेकिन मैंने यहाँ पे सिर्फ आपको वो लेजर में आप ऑब्वियसली पोस्ट कर लेंगे। मैं आपको यहाँ पे बता रहा हूँ कि जब तमाम लेजर में पोस्ट होंगे तो एक नया अकाउंट भी बनेगा इनकम समरी अकाउंट और ये उसकी एंट्रीज हैं। इनकम समरी अकाउंट में आप देख सकते हैं रेवेन्यू क्रेडिट साइड पे आ रहा है ट्रांसफ़र होके पोस्ट होके और तमाम डेबिट साइड पे एक्सपेंसेस आ रहे हैं, क्योंकि ये प्रॉफिट सिनेरियो था तो एक्सपेंसेस कम थे, डेबिट रेवेन्यू ज़्यादा था तो हमारे पास कैपिटल में ट्रांसफ़र हो गया प्रॉफिट और उसकी एंट्री आ रही है और दोनों साइड्स इक्वल होके इनकम समरी अकाउंट ज़ीरो अकाउंट हो जाएगा। अब आप देख सकते हैं लास्ट स्टेप, जब क्लोजिंग एंट्रीज कर दें उनको तमाम लेजर्स में पोस्ट कर दें तो हमारा लास्ट स्टेप होता है आफ्टर क्लोजिंग ट्रायल बैलेंस। और आफ्टर क्लोजिंग ट्रायल बैलेंस में आप देख सकते हैं सिर्फ एसेट अकाउंट्स, लायबिलिटीज अकाउंट्स और कैपिटल न्यू बैलेंस के साथ आपको नज़र आएगा, इसमें कोई भी रेवेन्यू एक्सपेंस का अकाउंट अब मौजूद नहीं होगा। और यहाँ पे हमारा अकाउंटिंग साइकिल भी कंप्लीट होता है और हमारे ग्रुप ए प्रॉब्लम के तमाम क्वेश्चन भी कंप्लीट होते हैं। अल्लाह आपको अपनी अमान में रखे। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर और कमेंट ज़रूर कीजिएगा। हाँ, आपको सब्सक्राइब करना हो तो आप सब्सक्राइब का बटन भी प्रेस कर सकते हैं। कमेंट में अपनी राय से ज़रूर आगाह कीजिएगा आपको वीडियो कैसी लगी, और अगर आप कुछ अपनी सजेशंस देंगे तो आई विल बी अप्रिशिएट।